नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हिंदी साहित्य में। आज की कविता है जूही की कली। लेखक जो आपके हैं, कवि कौन है? आपके कवि हैं निराला। तो शुरू करते हैं। विजन वन वल्लरी पर सोती थी सुहाग भरी, स्नेह स्वप्न मग्न अमल कोमल तनु तरली जूही की कली। दृग बंद किए शिथिल पत्रांग में वासंती निशा थी, विरह विधुर प्रिया संग छोड़ किसी दूर देश में था पवन, जिसे कहते हैं मलया नील। आई याद बिछुड़न से मिलन की वह मधुर बात, आई याद चांदनी की धुली हुई आधी रात, आई याद कांता की कमनीय गात। फिर क्या पवन उपवन सरसरित गहन गिरि कानन कुंज लता पुंजों को पार कर पहुँचा जहाँ उसने की केली कली खिली सांझ। सोती थी जाने कहो कैसे प्रिय आगमन वह। आगे है, पंक्तियों को हमें याद रखना जरूरी है क्योंकि पंक्तियों से आगे पीछे पंक्तियों क्रम से लगाने के लिए दे देता है। नायक ने चूमे कपोल, डोल उठी वल्लरी की लड़ी जैसे हिंडोल। इस पर भी जागी नहीं, चूक क्षमा मांगी नहीं, निद्रालस बंकिम विशाल नेत्र मूंदे रही। किवाम मतवाली थे यौवन की मदिरा पिए, कौन कहे निर्दय उस नायक ने निपट निठुराई की झोंकों की झड़ियों से सुंदर सुकुमार देह सारी झकझोर डाली। मसल दिए गोरे कपोल गोल, चौक पड़ी युवती चकित चितवन निज चारों ओर फेर। हेर प्यारे को सेज पास नम्र मुख हंसी खिली, खेल रंग प्यारे संग। तो यह आपकी जो कविता मतलब कि रही आपकी कविता जो जूही की कली, यहाँ पे हमने देखा। इसके बाद हम इसको थोड़ी सी कविता लय में देखते हैं। आप लोग बताइएगा कि जो कविता का यह अंदाज अच्छा था या फिर वह अंदाज अच्छा था, यह वाला या फिर थोड़ा सा जो गीत के रूप में है। विजन मन वल्लरी पर सोती थी सुहाग भरी, स्नेह स्वप्न मग्न अमल कोमल तनु तरड़ी जूही की कली। दृग बंद किए शिथिल पत्रांक में बासंती निशा थी, विरह विधुर प्रिया संग छोड़ किसी दूर देश में था पवन, जिसे कहते हैं मलया नील। आई याद बिछुड़न से मिलन की वह मधुर बात, आई याद चांदनी की धुली हुई आधी रात, आई याद कांता की कमनीय गात। फिर क्या पवन उपवन सरसरित गहन गिरी कानन, कुंजलता पुंजों को पार कर पहुँचा जहाँ उसने की केली कली खिली साथ। सोती थी जान कहो कैसे प्रिय आगमन वह। नायक ने चूमे कपोल, डोल उठी वल्लरी की लड़ी जैसे हिंडोल। इस पर भी जागी नहीं, चूक क्षमा मांगी नहीं, निद्रालस बंकिम विशाल नेत्र मूंदे रही। कि वहाँ मतवाली थी यौवन की मदिरा पिए, कौन कहे निर्दय उस नायक ने निपट निठुराई की झोंकों की झड़ियों से सुंदर सुकुमार देह सारी झकझोर डाली। मसल दिए गोरे कपोल गोल चौक पड़ी युवती, चकित चितवन ने चारों ओर फेर हेर प्यारे को सेज पास। नम्र मुख हंसी खिली, खेल रंग प्यारे संग।
इस प्रकार से जूही की कली। तो आप इसमें से बताइएगा कि कौन सा अंदाज आपको अच्छा लगा, यह कविता वाला, यह गीत वाला, या फिर कविता वाला जैसा अंदाज पहले था। बिजन वन वल्लरी पर सोती थी सुहाग भरी स्नेह स्वप्न मग्न, या फिर बिजन वन वल्लरी पर सोती थी सुहाग भरी स्नेह स्वप्न मग्न। तो कमेंट करके बताइएगा। यह नेट के सिलेबस में लगी हुई कविता है। यहाँ से आपको कविता के सभी पंक्तियों को याद रखना है। पंक्तियों को देखकर उसके क्रम को पूछा जाता रहा है। तो यही अंदाज इस समय इसका रहा है। कठिन शब्दों को भी दे सकता है कि इसका अर्थ क्या होगा, या फिर आपके पंक्तियों को दे देगा कि पहले से बाद के पंक्तियों में लगाइए, या फिर दे देगा कि किसी एक या दो पंक्ति को दे देगा, पूछ देगा कि निराला की किस कविता से है, या फिर किस कवि की यह कविता है। किसी भी प्रकार से दे सकता है, किस कवि की कविता है, या फिर और डीप में गया तो किस कविता से ली गई है, मिलाने के लिए भी दे सकता है, सत्य कथनों में पूछ सकता है। तो आपको कैसा लगा जरूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करते रहिए। जो निराला की कविता जागो फिर एक बार, पहले तो हम सोचे कि सभी कविताओं को जो नेट के सिलेबस में लगा हुआ है एक ही साथ कर दे, फिर हमें लगा कि ज़्यादा जो आपका है, ज़्यादा इसको क्लियरिटी के साथ करने के लिए, ज़्यादा स्पष्टता जानने के लिए हमें कविताओं को अलग अलग ही लाना चाहिए। हालांकि आप जैसा कहेंगे वैसा कर दिया जाएगा, ऐसी बात भी नहीं है। तो आपको कविता का कौन सा अंदाज अच्छा लगेगा यह भी बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं। कविता निराला की जागो फिर एक बार। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं इसके कवि, और कविता का शीर्षक है जागो फिर एक बार। कहाँ गया शीर्षक, यहाँ पे। तो शुरू करते हैं। इसको आप एक दो बार देख लेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा कि पंक्तियाँ में क्या क्या शब्द आए हैं, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बन रहे हैं। जागो फिर एक बार प्यार जगाते हुए हारे शब तारे तुम्हें, अरुण पंख तरुण किरण खड़ी खोलती है द्वार। जागो फिर एक बार। आंखें अलियों से किस मधु के गलियों में फंसी, बंद कर पांखें पी रही मधुमौन, अथवा सोई कमल कोरकों में बंद हो रहा गुंजार। जागो फिर एक बार। अस्ताचल चले रवि शशि छवि विभावरी में, चित्रित हुई है देख यामिनी गंधा जगी, एक टक चकोर कोर दर्शन प्रिय। आशाओं भरी मौन भाषा बहु भावमयी, घेर रहा चंद्र को चाव से शिशिर भार व्याकुल कुल। खुले फूल झुके हुए आया कलियों में मधुर, मद उर यौवन उभार। जागो फिर एक बार। प्यूरव पपी है प्रिय बोल रहे, सेज पर विरह विधगता वधू, विधगता वधू, विधगता वधू। याद कर बीती बातें रातें मन मिलन की, मूद रही पल के चारू, नयन जल ढल गए, लघुतर कर व्यथा भार। जागो फिर एक बार। सहृदय समीर जैसे पोंछो प्रिय नयन नीर, शयन शिथिल बाहें भर स्वप्निल आवेश में, आतुर वसन मुक्त कर दो, सब सुप्ति सुखोन्माद हो। छूट छूट अलस फैल जाने दो पीठ पर, कल्पना से कोमन ऋतु कुटिल प्रसार कामी केश गुच्छ। तन मन थक जाए मृदु सर्भिसी समीर में, बुद्धि बुद्धि में हो लीन, मन में मन जी जी में एक अनुभव बहता रहे, उभय आत्माओं में कब से मैं रही पुकार। जागो फिर एक बार।
उगे अरुणाचल में रवि, आई भारती रति। कभी कंठ में क्षण क्षण में परिवर्तित, होते रहे प्रकृति पट। गया दिन आई रात, गई रात खुला दिन, ऐसे ही संसार के बीते दिन पक्ष मास, वर्ष कितने ही हजार। जागो फिर एक बार, जागो फिर एक बार। तो यहाँ पे यह कविता तो हो गई है आपकी समाप्त, लेकिन इसको हम लोग दूसरे अंदाज में भी पढ़ते हैं, जैसे कि कविता को देखा जाता रहा है। आप कमेंट करके बताइए आपको कैसा अच्छा लगता है। देखिए अब दूसरा अंदाज देखिए, कविता के अंदाज में और गीत के अंदाज में, दोनों में अंतर। जागो फिर एक बार, प्यार जगाते हुए हारे सब तारे तुम्हें, अरुण पंख तरुण किरण खड़ी खोलती है द्वार। जागो फिर एक बार, आंखें अलियों सी किस मधु की गलियों में फंसी, बंद कर पांखें पी रही है मधुमौन, अथवा सोई कमल कोरकों में बंद हो रहा गुंजार। जागो फिर एक बार, अस्ताचल चले रवि, शशि छवि विभावरी में चित्रित हुई है देख, यामिनी गंधा जगी। एक टक चकोर कोर दर्शन प्रिय, आशाओं भरी मौन भाषा बहु भावमयी। घेर रहा चंद्र को चाव से, शिशिर भार व्याकुल कुल, खुले फूल झुके हुए, आया कलियों में मधुर मद उर यौवन उभार। जागो फिर एक बार, पीऊ रव पपीहे प्रिय बोल रहे, सेज पर बिरे विधकता वधू, विधकता वधू। इसके बाद है, याद कर बीती बातें रातें मन मिलन की, मूद रही पलके चारू, नयन जल ढल गए, लघुतर कर व्यथा भार। जागो फिर एक बार, सहृदय समीर जैसे पोछो प्रिय नयन नीर, शयन शिथिल बाहें भर स्वप्निल आवेश में, आतुर उर वसन मुक्त कर दो, सब सुप्ति सुखोन्माद हो, छूट छूट अलस फैल जाने दो पीठ पर, कल्पना से कोमन ऋतु कुटिल प्रसार कामी केशगुच्छ। तन मन थक जाए मृदु सरभिसी समीर में, बुद्धि बुद्धि में हो लीन, मन मन में मन, जी में जी में। एक अनुभव बहता रहे उभय आत्माओं में, कब से मैं रही पुकार। जागो फिर एक बार, उगे अरुणाचल में रवि, आई भारती रति। कवि कंठ में क्षण क्षण में परिवर्तित, होते रहे प्रकृति पट। इसके बाद थोड़ा सा और है, गया दिन आई रात, गई रात खुला दिन, ऐसे ही संसार के बीते दिन पक्ष मास, वर्ष कितने ही हजार। जागो फिर एक बार। तो यह कविता यहाँ पे समाप्त हुई। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यूजीसी नेट के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, पंक्तियाँ पहले से बाद के क्रम में लगाइए, या फिर पंक्तियों में से कोई दे देगा, पूछ देगा यह किस कविता से है, तो वहाँ पे हमें बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाइयाँ। यूजीसी नेट के सिलेबस में लगी कविता बाधो न नाव इष्ठा बंधु। इसके कवि हैं निराला। तो देखते हैं, बाधो न नाव इष्ठा बंधु, पूछेगा सारा गांव बंधु, बांधो न नाव इस ठाव बंधु, यह घाट वहीं जिस पर हंस कर वह कभी नहाती थी धस कर, आंखें रह जाती थी फंस कर, कपते थे दोनों पाँव बंधु, बांधो न नाव इस ठाव बंधु, वह हंसी बहुत कुछ कहती थी, फिर भी अपने में रहती
रहती थी, सबकी सुनती थी, सहती थी, देती थी सबके दाम बंधु, बांधो न नाव इस ठाम बंधु। तो इसको हमने गीत रूप में देखा। अब इसको हम देखते हैं कविता रूप में। देखते हैं कौन सा आपको ठीक लगता है। पूछेगा सारा गांव बंधु, यह घाट वहीं जिस पर हंसकर वह कभी नहाती थी धंसकर, आंखें रह जाती थी फंसकर, कपते थे दोनों पांव बंधु, बांधो न नाव इस ठाव बंधु। वह हंसी बहुत कुछ कहती थी, फिर भी अपने में रहती थी, सबकी सुनती थी, सहती थी, देती थी सबके दांव बंधु, बांधो न नाव इस ठाव बंधु। तो पूछेगा सारा गांव बंधु एक बार फिर से देखते हैं ताकि यह कविता हमें याद हो जाए। पूछेगा सारा गांव बंधु, यह घाट वहीं जिस पर हंसकर वह कभी नहाती थी धंसकर, आंखें रह जाती थी फंसकर, कपते थे दोनों पांव बंधु, बांधो न नाव इस ठाव बंधु। इम्पोर्टेंट क्या है, हंसकर पहले जैसे दे देगा, हंसकर धंसकर फंसकर, इसमें से कौन, इसमें से क्रम से लगाइए, कौन पहले आया कौन बाद में आया, तो कविता याद रहेगी तभी तो आप कर पाएंगे। वह हंसी बहुत कुछ कहती थी, फिर भी अपने में रहती थी, सबकी सुनती थी, सहती थी, देती थी सबके दांव बंधु, बांधो न नाव इस ठाव बंधु। तो यह कविता आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर इसी प्रकार से करते रहिए।